अलग ही चीज है भाई। मतलब माधव एंटरप्राइज पहले तो मतलब मेरे हिसाब से हीरो की गाड़ी मत लो, एकदम गंदा है, मत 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 लो। तो भाई लोग देखिए, अभी हीरो इलेक्ट्रिक के जो ओनर है उनसे ही बात कर रहे हैं, और पार्ट्स के बारे में क्या क्या प्राइस बोल रहे हो आप लोग खुद ही सुन लीजिए। इसमें हेडलाइट आया था, ठीक है, इसमें हेडलाइट आया था, पहले आप लोग देखे होंगे। तो इसका प्राइस अगर देखा जाए तो गौर से देखिए, एक बार पॉज करके देख लीजिए। तो हेलो व्हाट्सएप भाई लोग, मेरा नाम अर्पण, आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल ARP ब्लॉग्स। तो भाई एक महीना हो चुका है जो कि एट्री का प्रॉब्लम था। Great success. तो ये रहा पीछे का व्हील और ये रहा इसका ब्रेक शो, नया क्योंकि पुराना वाला जो था उसका स्प्रिंग टूट चुका है, तो इसीलिए नया ही इंस्टॉल कर दे रहे फिर से, क्योंकि कब पता नहीं अब फिर से ओपन करेंगे व्हील वगैरह, बस छोड़ ही दो। तो भाई लोग देखिए, अभी हीरो इलेक्ट्रिक के जो ओनर है उनसे ही बात कर रहे हैं, और पार्ट्स के बारे में क्या क्या प्राइस बोल रहे हो आप लोग खुद ही सुन लीजिए। हाँ दादा, एक बार बोलूँ जो बेपार्टा बोलन प्राइसर बेपार्टा, एक बार बोलूँ ना। ও তো 5% আপনি জিএসটি ধরছেন ওর সঙ্গে, আরো আর লং এ বলে আপনি একটু বেশি করে রেটটা নিয়ে নিছেন, 200 টাকা যায় 25 টাকা কি 30 টাকা ধরুন বেশি ধরেছি পার্সের উপরে। আপনি সার্ভিস চার্জ দাও আবার 550 করছেন। সার্ভিস চার্জ তো ওটা কি কথা হয়েছে যে ওনারের সঙ্গে?
আরে বাবা, আপনি একটা অ্যাডভান্স একবার সার্ভিস চার্জে নিয়ে নেবেন 550, আবার একবার দূরে আছে বলে তাই আবার নেবেন 50 টাকা বেশি, কতবার কাটবেন গো? ওটা কথা নয় স্যার। আচ্ছা না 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 না, আমার কথা একটু শুনুন। আমি ওইভাবে লেস চাইনি, আমি কারোর সঙ্গে তর্ক করতেও চাইনি। হ্যাঁ, আপনি আমার বক্তব্যটা এই জায়গায়, আপনি 5% নিলে 5% হিসাবটা আমি জানি, সেই জন্য আমি বলছি। কেন, আমার একটা কন্ট্রাক্টারি বিজনেস আছে, কত পার্সেন্ট জিএসটি দিতে হয় কার উপরে সেটা আমার জানি। প্রত্যেক মাসে আমাকে জিএসটি রিটার্ন দিতে হয়, আমার জানা আছে কার উপরে কত পার্সেন্ট। সেই জন্য আপনাকে ঘুরে প্রশ্নটা করলাম যে 5% হলে 200 টাকায় কত টাকা হয়। আপনি আমাকে একটা বিল দিবেন, আমি বিলের বাইরে যাবো কেন? আপনাকে আমি আগেই বলতে পারি যে আমি যত জায়গায় কনসিডার করে পাঠাবেন। এবারে আপনি তো তখন বললেন হ্যাঁ কনসিডার করে পাঠাবো, কিন্তু আপনি আমার বিলে দেখতেছি যে আপনার গড় বিল হয়ে যাচ্ছে। আপনি যেটাই দিবেন আমাকে পেমেন্ট করে দেবো তাকে, আমি ঠিক আছে আমি পেমেন্ট করে দেবো। কিন্তু আপনি যদি ওইটা যা লেস করার করে বলবেন, দাদা এই লেস করছি, এরপরে আমাদের পক্ষে লেস করা সম্ভব না, ব্যাস ঠিক আছে। কিন্তু আপনি আবার বলবো আপনি আবার লেস করবেন, আবার বলবো আবার লেস করবেন। আচ্ছা ঠিক আছে, আমি একটা কথা বলছি, ওটা যে ফ্যাকশনটা যেটা আছে সেটা লেস করে দেন, 144 টাকা যেটা আছে সেটা লেস করে দেন, তাহলে আর তো কোনো সমস্যা হচ্ছে না। আমার বক্তব্যটা অন্য জায়গায় বলছি, আপনি বুঝতে পেরেছি না? সেটা আমি একদমই উড়ি দিচ্ছি না, আমি ওইভাবে চলিনি, আমি ওইভাবে চলিনি, আমি ওইভাবে অভ্যস্ত নয়। যেটা হবে অথেন্টিক যা হবে আপনি নেবেন, আমার ধারও নেই। বাকি দেখেন তো বিল, আপনার কাছে গাড়ি নেওয়ার সময় সঙ্গে সঙ্গে আমি চেক ধরে দিয়ে চলে আসছি, তাও তো বলছি। আপনি যে আমার ব্যবহারটা দেখেছেন, না না ঠিক, তাহলে আমি এটা আশা করব কি করে আপনার কাছ থেকে যে। তো অলরাইট ভাই লোক, সব কিছু তো বাড়িয়া চল রহা থা, বাইক কা কাম কমপ্লিট ভি হো চুকা থা, পর জব আই বিল কে বারি, মতলব জব সব কিছু কমপ্লিট হোনে কে বাদ জব বিলিং কে প্রসেস মে আয়া, তব হুয়া কুছ এসা। गौर से देख लीजिए, हाँ मेरे पापा के नाम पे है, और जो कि आट्रिया हेडलाइट जिसका कॉस्ट इन्होंने बैठाया है 1476, ठीक है गौर से देख लीजिए एक बार। बाकी जो ब्रेक शू है जो कि लिया गया है 2480। बाकी बॉल चेंज या हाँ बॉल चेंज लिखा है 89 एक सेट, और सर्विस चार्ज जो इन्होंने लिया है हम लोगों से वो है 550। टोटल जो बिल आया है 2444 रुपीज़ ओनली। देखिए बिल सुनाने के लिए तो मैं इधर नहीं आया, अभी आते पॉइंट पर। तो देखो ये रहा, इसमें हेडलाइट आया था, ठीक है इसमें हेडलाइट आया था, पहले आप लोग देखे होंगे। तो इसका प्राइस अगर देखा जाए तो गौर से देखिए, हाँ 1372 ओनली, जिसका बिलिंग इन्होंने क्या बिठाया 1476, 5% GST लगाने के बाद हम लोग को बोला गया कि इसका कॉस्ट ऐसा है। अगर हम 1372 पर 5% GST भी लगाए तो उसका कॉस्ट क्या आता है, कैलकुलेट करने को थोड़ा सा 68। ओके तो इसके कॉस्ट आता है कुछ 1440 ओनली। तो इन्होंने इधर बैठा है ऐसे 1476। बाकी अब रह गया है जो इसका ब्रेक शू जो आया था, जो कि इसमें था, ब्रेक शू का कॉस्ट देखिए, हाँ 200। तो अगर 200 पर हमने बैठा है इसको 5% इंटरेस्ट, तो आई मीन GST टैक्स, तो ये आ जाता है कुछ तो आता है 210 का, ठीक है, जो कि इधर 210 के बदले क्या बिठाया गया है 250, 248।
बाकी जो है 89 करके जो प्राइस इधर बैठाया गया है, एक तो है 24 और एक ये रहा 34। वाह हीरो इलेक्ट्रिक वाह, बड़े सही खेलते हो यार, बड़े सही खेलते हो। देखो उसके बाद जब कॉल किया हम लोगों ने, कॉल रिकॉर्डिंग आपके पास है, बंगाली में बात हो रहा था मेरे पापा से, तो आप लोग को जिनको समझ नहीं आ रहा है तो उनको बता देता हूँ थोड़ा सा कि उन्होंने जब बोला, कॉल किया पापा ने कि आपने जो बिल दिए हैं वही पेमेंट हम करेंगे, पर आपने जो इधर GST मतलब 248 जो इधर बैठा है, मतलब 248 जो कि 200 इधर प्रिंटेड है, तो बोल रहे हैं कि कंपनी के घर से आता है 200 रुपये करके। और तब मेरे पापा ने बोला कि उधर तो प्रिंट करके ही है 200, तो बोला हाँ वो तो कंपनी से आते हैं। और तो हमने बोला कि ठीक है, तो फिर 48 क्यों आपने इधर लिखा है, तो बोला वो GST होता है सर 5%। और मेरे पापा को बोल रहे GST होता है, और हम लोग का थोड़ा मतलब छोटा मोटा एक बिजनेस है जो उसमें हर महीने GST पे करता है, करना पड़ता है, जो छोड़ो बात की बात है। तो पापा ने बोले कि 5% अगर GST देते हैं इसमें तो कितना हो जाता है, 5% में 210 आ जाएगा। तो फिर उन लोगों ने बोला कि हाँ सर, तब आते हैं पॉइंट पे, जो बंगाली जिनको पता है तो आप लोग टोन समझ पा रहे होंगे कि कैसा बात किया, बोले हाँ सर, और ऐसे करके हम लोग थोड़ा सा GST इसमें ऐड करते थोड़ा सा, तो बोला GST तो नहीं है, तब बोल रहे कि लॉन्ग डिस्टेंस जो है ना इसके वजह से हमने थोड़ा सा ऐड कर लिया। अभी लॉन्ग डिस्टेंस जब है, सॉरी अगर लॉन्ग डिस्टेंस है तो आप लोग 550 क्यों चार्ज कर रहे हो, लेवर चार्ज जो कर रहे अलग ही चीज़ है भाई। मतलब माधव एंटरप्राइज, पहले तो मतलब मेरे हिसाब से हीरो की गाड़ी मत लो, एकदम गंदा है, मत लो हीरो घटिया। और जिन्होंने ले लिए हो ना तो भाई आपका भी कट गया, हम लोग का भी कट गया, बधाई हो, बधाई। तो भाई हीरो इलेक्ट्रिक से घटिया है, घटिया एक्सपीरियंस, एकदम जितना बोलूँ उतना कम है। मेरा दिमाग ख़राब नहीं होता, मैं जब देखा सर्विसिंग के लिए आए ना, मेरा मन खुश हो गया था कि हो जाएगा अभी बाइक ठीक हो जाएगा, पर जब लास्ट में देख रहा हूँ कि ऐसा बिलिंग, मतलब उन लोग का बिजनेस तो पहली बात क्या ऐसा ठप में चल रहा है शायद से, तो उसके वजह से शायद ऐसा करना पड़ रहा है। अरे यार आप लोग बिल बना रहे हो, खुद चोरी करते हो उसके ऊपर, सीना चोरी मतलब खुद चोरी करते हो उसके ऊपर, फिर जब हम लोग बता रहे हैं आपको तब आके टोन चेंज करके बोलते हो कि नहीं सर ऐसा लॉन्ग डिस्टेंस है इसीलिए। अरे भाई लॉन्ग डिस्टेंस है मतलब 60 किलोमीटर, हाँ मान लिए लॉन्ग डिस्टेंस, उसमें तुम लेबर चार्ज एक्स्ट्रा ऐड करो। फिर बोल रहे हैं कि जो लेबर मतलब जो मैकेनिक, सॉरी लेबर इन द सेंस मैकेनिक के बाद लेबर चार्ज होता है तो आप लोग को पता है, और उनको एक्स्ट्रा कुछ पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो हमने बोला कि एक्स्ट्रा वो तो पर्सनल प्रेफरेंस है, कौन देगा कौन नहीं देगा, बोल रहे कि मत दो ऐसा वैसा, तो हम उसका पॉइंट में क्यों जाए भाई जब प्रिंटिंग ओरिजिनल कंपनी से आ रहे। और हाँ हेडलाइट का इधर लिखा हुआ है ना 1372, मुझे नहीं लगता भाई 1000 का है ये अभी, क्योंकि ये लोग जब ये कर सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं, मतलब पलट भी सकते हैं। मुझे अभी लगता है क्या बोलते हैं सैनिटाइजर को यूज़ करके ना ठीक कर दिए, इतना घटिया प्रोडक्ट है, इतना घटिया मतलब। चलो अब ले ही लिए जब आप तो बढ़िया है गुरु, बढ़िया। चलो बेस्ट ऑफ लक, ऐसे ही आपका बिजनेस बढ़ाते रहो, और हम जिनको बोले थे लेने के लिए भाई मत लो घटिया है, और जो रिसेंट बाई करने के लिए सोच रहे थे दोस्त लोग मेरा, मत लो, दूसरे कंपनी में जाओ, बढ़िया रहेगा, हैप्पी रहोगे। तो ठीक है भाई, जो हो गया सो हो गया, यही था वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं दूसरे एक दिन दूसरे की वीडियो के साथ, तब तक के लिए भाई, और एक बात, लव यू ऑल।